Again, I welcome you all in my new video, and today's topic is tissue. So let's first study the definition. So definition is very clear, that group of cells having similar structure, function and origin is called tissue. Okay, and Bichat gave the term tissue. Study of tissue is called histology. Different parts of tissues found in living organism, different types of tissues found in living organisms. Before we move ahead, let me tell you some very important thing. This is the plant, okay, and this plant is totally made up of cells, okay, and group of similar cells having same function, same structure and same origin are known as tissue, okay. If we see, this plant have two parts. This is the shoot, this is the shoot, okay, and this is the root. We can say root system and this is the shoot system. So they are made up of the cells only. There is a leaf, and students, leaf is made up of the cells. For example, mesophyll cells, epidermal cells. Okay, so mesophyll cell is a similar type of cells forming the leaves. Okay students, we will take the help of this plant in coming time of this video, but now continue the theory. Organism, there is a flowchart. How does an organism is formed? Okay, so this flow chart is related with the levels of structure organization that compose the human body. Once again, I am reading, level of structure organization that compose the human body. Firstly, cell organelles. Cell organelles combined together. For example, we can say tissue is there. See this diagram. Suppose this is a cell. This is the cell. This is the nucleus. Nucleus is itself a cell organelles. Mitochondria is there. Yeah, we can say chloroplast is there. Golgi body is there. So these are the cell organelles. Okay, and these cell organelles coming together and forming a unit structure. Okay, forming a structure named cells. So these are the cell organelles. Okay, you all have studied in the chapter cell. Okay, so now cell organelles combine together forming a cell. Cells of epithelial tissue. Cells of epithelial tissue. Why I have written like this? This is an example to make you know more about the cells. Suppose epithelial tissue like this. This is a cell, this is the cell, okay, and single cell would be like this, and see, structure are same, function is the same, and origin is is also same. So they are from epithelial tissue, okay, which forms the, we can say, layer of the stomach also, layer of the skin also. So these are the epithelial tissue. Okay students, so ye jo cell organelles hain, milke banate hain cells, aur sari ek tarah ki cells milke banate hain epithelial tissue. Aur in the next, these all kind of epithelial tissue. Okay, these epithelial tissue combine together and they form the organ. And this organ is very important, we can say, unit, okay, of human body. That is, for example, stomach. Here tissues example is epithelial tissue. There are many example, okay, of tissues, but one of them example is the epithelial tissue. Okay,
सो एन ऑर्गन सिस्टम मेनी ऑर्गन कंबाइन एंड दे फॉर्म द ऑर्गन सिस्टम. मेनी ऑर्गन कंबाइन एंड दे फॉर्म द ऑर्गन सिस्टम. एग्जाम्पल डाइजेस्टिव सिस्टम एंड वी आर ऑर्गेनिज्म ह्यूमन. ह्यूमन इज द एग्जाम्पल. यू कैन से काउ ऑल्सो, लायन ऑल्सो. सो दीज आर द ऑर्गेनिजम्स. सो ऑर्गन सिस्टम कंबाइन मेनी ऑर्गन सिस्टम. फॉर एग्जाम्पल रेस्पिरेटरी सिस्टम एंड एक्सक्रेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम, ओके, नर्वस सिस्टम. दे आर कमिंग टूगेदर एंड फॉर्मिंग अ ऑर्गेनिजम्स, फॉर्मिंग अ ऑर्गेनिज्म. फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन, काउ, रो. यू कैन टेक एग्जाम्पल ऑफ अमीबा ऑल्सो, स्नेक ऑल्सो. ओके, एंड वन मोर थिंग दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू ऑल कैन गेट ऑल द थिंग्स वेरी प्रॉपरली. दैट इज आई एम शोइंग यू ऑल विद द हेल्प ऑफ डायग्राम. सी दिस डायग्राम. ओके, आई हैव स्टार्टेड फ्रॉम हियर. ऑर्गेनल्स, सी माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस, राइबोसोम, दी ऑर्गेनल्स, दे फॉर्मिंग द सेल्स, देन टिश्यू, देन ऑर्गन, देन ऑर्गन सिस्टम. फॉर एग्जाम्पल डाइजेस्टिव सिस्टम कंटेनिंग द स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ओके, लीवर, पैंक्रिया. दीज आर द डाइजेस्टिव पार्ट ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम. ओके, एंड दे एज मे लाइक दिस देर आर मेनी सिस्टम इन अ बॉडी एंड फॉर्मिंग द ऑर्गेनिज्म. तो स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल हैव गॉट द पॉइंट. ओके स्टूडेंट्स, सो कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज द टाइप ऑफ टिश्यू. नेक्स्ट इज द टाइप ऑफ टिश्यू. सो ऑन द बेसिस ऑफ प्रेजेंस, टिश्यूज इज ऑफ टू टाइप्स. टिश्यूज इज ऑफ टू टाइप्स. फर्स्ट इज द प्लांट टिश्यू, सेकेंड इज द एनिमल टिश्यू. प्लांट टिश्यू, एनिमल टिश्यू. सो टिश्यू विच आर प्रेजेंट इन प्लांट्स एंड टिश्यू विच आर प्रेजेंट इन एनिमल्स, देर इज नथिंग सो कॉम्प्लेक्स थिंग. इट इज अ प्लांट, सो दिस द टिश्यू विच आर प्रेजेंट इन टू प्लांट, दिस प्लांट आर नोन एज प्लांट टिश्यू. द टिश्यूज विच आर प्रेजेंट इन दिस प्लांट आर नोन एज प्लांट टिश्यू. ओके स्टूडेंट्स, सो लेट्स एक्सप्लोर द टॉपिक प्लांट टिश्यू. ओके, वी शुड नो मोर अबाउट द प्लांट टिश्यू. सो प्लांट टिश्यू इज ऑफ टू टाइप्स. फर्स्ट इज द मेरिस्टमैटिक टिश्यू. फर्स्ट इज द मेरिस्टमैटिक टिश्यू, सेकेंड इज द परमानेंट टिश्यूज. मेरिस्टमैटिक टिश्यू, परमानेंट टिश्यू. मेरिस्टमैटिक टिश्यू, परमानेंट टिश्यूज. सो अगेन मेरिस्टमैटिक टिश्यू इज डिवाइडेड इंटू टू, आई कैन से थ्री पार्ट्स, इंटू थ्री पार्ट्स. ऑन विच बेसिस, किस आधार पे? ऑन द बेसिस ऑफ प्रेजेंस. ऑन द बेसिस ऑफ प्रेजेंस. ओके ओके, एट विच प्लेस दे आर प्रेजेंट. ओके, मीन्स दिस टिश्यू वेयर डू दे प्रेजेंट, ऑन दैट बेसिस ओनली दे आर नेम्ड. ओके, फॉर एग्जाम्पल एपिकल मेरिस्टमैटिक टिश्यू, लैटरल मेरिस्टेम टिश्यू, लैटरल मेरिस्टेम टिश्यू एंड इंटरकैलरी मेरिस्टेम टिश्यू. ओके, फर्स्टली वी गो इन द डिटेल ऑफ दिस ऑल. वी शुड नो व्हाट इज द मेरिस्टमैटिक टिश्यू. द टिश्यूज विच हैव द कैपेबिलिटी ऑफ डिविजन, ऐसे टिश्यू जो अपने अंदर कैपेबिलिटी रखते हैं, ओके, ऑफ द डिविजन, जो कि डिवाइड करने की कैपेबिलिटी रखते हैं. ओके, दे हैव द कैपेसिटी, वी कैन से, ओके, इन द फ्यूचर एंड राइट नाउ ऑल्सो. सो दे आर नोन एज मेरिस्टमैटिक टिश्यू, बट इन शॉर्ट दे आर नोन एज मेरिस्टेम. इन शॉर्ट दे आर नोन एज मेरिस्टेम, एंड दिस इज द परमानेंट टिश्यूज. परमानेंट टिश्यूज, एंड दे आर नोन एज परमानेंट टिश्यूज. वन मोर थिंग दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, डिफरेंसेज बिटवीन द मेरिस्टमैटिक टिश्यू एंड परमानेंट टिश्यूज.
मेस्टेमेटिक टिश्यू एंड परमानेंट टिश्यूज। एक्चुअली दिस टिश्यू हैव द कैपेबिलिटी ऑफ डिवीजन, बट दिस टिश्यू डजेंट हैव द कैपेबिलिटी ऑफ डिवीजन, हैव लॉस द कैपेबिलिटी ऑफ डिवीजन। वन मोर थिंग इन योर माइंड मस्ट बी कमिंग, सो हाउ डू दे फॉर्म, ओके, हाउ डू दे हैव फॉर्म्ड? दीज परमानेंट टिश्यूज आर डिराइव फ्रॉम सम मेरिस्टमैटिक टिश्यू, ओके। ये परमानेंट टिश्यू बनते हैं इन्हीं से, लेकिन सारे के सारे मेरिस्टमैटिक टिश्यू कैन नॉट कन्वर्ट इन टू परमानेंट टिश्यूज, सम ऑफ देम, ओके, लेट इट अंडरस्टैंड, सम ऑफ देम, कुछ ही इनमें से, ओके। सो आई होप यू ऑल हैव गॉट द डिफरेंसेस। सो कमिंग टू द नेक्स्ट स्टेप, दैट इज द टाइप ऑफ मेस्टमेटिक टिश्यू, ओके। एक्चुअली फर्स्ट इज द एपिकल मेरिस्टेम, सेकेंड इज द लैटरल, एंड सेकेंड इज द इंट्राकैरली। सो वॉट डू यू मीन बाई एपिकल मेरिस्टेम? सपोज दिस इज अ प्लांट, ओके स्टूडेंट्स, सो दिस इज अ एपिकल मेरिस्टेम। एपिकल मीन्स अपेक्स, ओके, एपिकल मीन्स अपेक्स। यू कैन सी दिस इज द अपेक्स पार्ट ऑफ, इट इज नॉट, इट इज लिटिल ब्लर, ओ इट इज वेरी हार्ड टू शो यू ऑल, आई एम जस्ट ड्रॉइंग अ डायग्राम। सपोज दिस इज अ प्लांट, दिस इज द रूट, दिस इज योर लीव, ओके, एंड दीज आर सम टिश्यू, दिस ए टिश्यू, दिस आर द एपिकल टिश्यू, एंड दिस इज द एपिकल टिश्यू। इट इज इन केस ऑफ रूट, इट इज इन केस ऑफ शूट, सो शूट एंड रूट, शूट एंड रूट। सो दीज टाइप्स ऑफ मेस्टमेंट टिश्यू टेलिंग अस इट्सेल्फ। फॉर एग्जाम्पल एज वी हैव डिस्कस, एपिकल मीन्स अपेक्स वाली टिश्यू जो कि अपेक्स से पाई जाती हैं, चाहे रूट हो चाहे शूट हो, सो दे आर नोन एज प्रेजेंट एट द एपिकल मेरिस्टेम, प्रेजेंट एट द टिप ऑफ द शूट एंड रूट। नेक्स्ट इज द लैटरल, लैटरल मीन्स साइड बाई साइड, ओके। सपोज दिस इज ए प्लांट, आई एम जस्ट जूमिंग इन, सपोज दिस इज, सो दिस साइड, दिस इज द लैटरल साइड ऑफ दिस पेन इज लाइक दिस, ओके, सो दिस आर द लैटरल साइड, ओके स्टूडेंट्स। दिस इज द इंटरकैलरी, इंटरकैलरी मीन्स प्रेजेंट एट द इंटरनोड, यस, प्रेजेंट एट द इंटरनोड। सपोज लीव्स अराइजेस फ्रॉम द इंटरनोड्स, लीव्स कहाँ से निकलती हैं? इंटरनोड से। ये देखो नोड है, ये नोड है, ओके, सॉरी, लीव्स अराइज फ्रॉम द नोड, एंड ये दोनों के बीच की दूर डिस्टेंस बिटवीन टू एडजेसेंट नोड इज कॉल्ड इंटरनोड से वो निकलती है, ठीक है बच्चों। और ये क्या होगा, सॉरी, नोड से निकलती है लीफ, ये क्या है, इंटरनोड। तो फ्रॉम वेयर लीव्स अराइजेस देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ टिश्यू, दैट इज कॉल्ड इंटरकैलरी, दैट इज नोन एज इंटरकैलरी। तो एट द अपेक्स ऑफ रूट, वेदर रूट और शूट, दैट इज एपिकल मेरिस्टेम, एट द साइड ऑफ द स्टेम, ओके, साइड ऑफ द स्टेम और रूट, ओके, दे आर नोन एज लैटरल मेरिस्टेम टिश्यू, इंटरकैलरी प्रेजेंट एट ओनली द नोड्स, ओके। सो दिस पार्ट इज डन, नाउ नेक्स्ट पार्ट इज द परमानेंट टिश्यूज। Permanent tissues are divided into two sub parts. So first is the simple permanent tissues, and next is the complex permanent tissues. Simple and permanent. Name is itself suggesting us to know something. Okay, simple means they are of single type. The group of tissue which are of single type. One type, we can say.
ओके, अ ग्रुप ऑफ मेनी टाइप ऑफ टिश्यूज। ओके बच्चों, तो इसमें क्या होता है, सिंगल टाइप के ही टिश्यू होते हैं, सिंपल परमानेंट में। इसमें क्या होता है, ग्रुप ऑफ मेनी टाइप्स ऑफ टिश्यूज। ओके, फॉर एग्जाम्पल, अब देखो आप लोग मत सोचना कि सर टिश्यू में तो सिंगल टाइप के ही मिक्सचर होते हैं, लेकिन कई तरह के टिश्यू भी मिलके एक सिस्टम बना सकते हैं। वंस मोर आई एम टेलिंग ऑल, कई तरह के टिश्यू भी आपस में मिल मिल के, जैसे एक तरह का ये टिश्यू, एक तरह का ये टिश्यू, ओके, एक तरह का ये टिश्यू, ओके, सपोज थ्री टाइप के टिश्यूज है, दे कैन कोऑर्डिनेट ईच अदर एंड दे परफॉर्म अ सिंगल फंक्शन। ओके, कोऑर्डिनेशन करके, ठीक है। अब कहीं कहीं क्या है, सिंगल टाइप कहीं इसी तरह की पेन रहे, सेम तरह के टिश्यू रहे, तो उसका क्या है, सिंपल परमानेंट टिश्यूज। इट इज वेरी हार्ड टू डाइजेस्ट आई नो, बट यू हैव टू डाइजेस्ट इट। ओके, अब यहां पे क्या है, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यूज, ठीक है। सो पैरेन्काइमा टिश्यूज, नेक्स्ट इज द कोलेनकाइमा, नेक्स्ट इज द स्केलेनकाइमा। द फंक्शन ऑफ पैरेन्काइमा स्टोरेज, स्टोरेज ऑफ फूड, दिस इज द मेन फंक्शन। ओके, कोलेनकाइमा एंड स्केलेनकाइमा मैकेनिकल सपोर्ट। मैकेनिकल सपोर्ट मीन्स प्लांट को सहारा देना, जो प्लांट देखते हो खड़े रहते हैं 10 फीट का, इतना बड़ा पेड़ है एक, आर यू स्टैंडिंग हिम, आप तो इसको पकड़े नहीं हो ना, ये खुद ही खड़ा हुआ है ना ये, बिकॉज ऑफ दिस कोलेनकाइमा एंड स्केलेनकाइमा। ओके स्टूडेंट्स, और स्टोरेज की बात रही, तो स्टोरेज में जैसे जो स्टार्च होता है, ग्लूकोज होता है, सुक्रोज होता है, इन्हीं सेल्स में स्टोर होता है। ओके, इन्हीं सेल्स में क्या होता है, स्टोर होता है, वी क्रश द सेल्स, ओके, या वी ईट द सेल। फॉर एग्जाम्पल एप्पल, फ्रूट फ्रक्टोज इज स्टोर्ड इन टू पैरेन्काइमा सेल। ओके, एंड वी ईट द होल सेल। ओके, अब जब होल सेल खा जाएंगे, पूरा सेल खा जाएंगे, तो उसके अंदर स्टार्च भी रहेगा। ओके बच्चों, सो दिस इज टाइप ऑफ द सिंपल परमानेंट टिश्यूज, और दिस इज द कॉम्प्लेक्स। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन पॉइंट व्यू। ओके स्टूडेंट्स, सो जाइलम एंड फ्लोएम, देर आर टू टाइप्स ऑफ कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यूज, जाइलम एंड फ्लोएम। व्हाट इज द फंक्शन ऑफ जाइलम, टू कंडक्ट द वाटर एंड मिनरल्स, टू वाटर एंड मिनरल्स। हियर फ्लोएम, फंक्शन ऑफ फ्लोएम, टू कंडक्ट द फूड। यू ऑल मस्ट बी थिंकिंग फ्रॉम वेयर डू दे ट्रांसपोर्ट द फूड, फूड आर सिंथेसाइज इन टू द लीव्स। ओके, लीव्स में खाना बनते हैं, तो उन्हें हर प्लांट के हर पार्ट में पहुंचाना जरूरी है। ओके बच्चों, और खाना बनाने के लिए क्या चाहिए, वाटर इज वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, सो वाटर विल बी सप्लाइड, वाटर इज सप्लाइड थ्रू द जाइलम एंड फूड इज सप्लाइड थ्रू द फ्लोएम। सो देर आर सम पार्ट्स ऑफ, सो दिस इज अ काइंड ऑफ टिश्यूज, 1 2 3 4, फोर काइंड ऑफ टिश्यूज कमिंग टूगेदर टूगेदर कमिंग टूगेदर एंड दे आर फॉर्मिंग द जाइलम। ओके, सो वाटर यहाँ से ऐसे अब्जार होता है, रूट हेयर्स होते हैं, देखिए सिंगल सिंगल आपको दिखाएं, एक्चुअली रूट हेयर इज नॉट विजिबल, सब रूट्स यहाँ पे हैं छोटे छोटे, आई थिंक इट इज नॉट, हाँ यस दिस इज। ओके स्टूडेंट्स, ये सब आपको रूट हेयर नहीं दिखे, सब सब रूट्स दिख रही हैं, ठीक है। सो फर्स्ट इज द वेसल, सेकेंड द ट्रैकेट्स, थर्ड इज द जाइलम फाइबर्स, फोर्थ इज द जाइलम पैरेन्काइमा। यस, वेरी इंटरेस्टिंग टू नो दैट दीज अपर थ्री ऑल आर नॉन लिविंग, इट इज पॉइंट टू बी नोटेड, ओके, इन योर माइंड, नॉट इन द नोटबुक। ये तीनों क्या होते हैं, नॉन लिविंग, और जाइलम पैरेन्काइमा क्या होती है, लिविंग। सिमिलरली हियर, सीप ट्यूब एलिमेंट्स, कंपेनियन सेल्स, फ्लोएम पैरेन्काइमा, फ्लोएम फाइबर्स, अपर थ्री आर द लिविंग, जाइलम एंड फ्लोएम आर जस्ट अपोजिट टू इच अदर। ओके,
लाइक नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल। यहाँ पे तीन लिविंग है, एक तीन नॉन लिविंग है, एक लिविंग है। यहाँ पे तीन लिविंग है, एक नॉन लिविंग है। ओके स्टूडेंट्स, सो आई होप यू ऑल हैव गॉट द पॉइंट एंड नेक्स्ट वीडियो वी विल गो विद द मेरिस्टमेटिक टिश्यू इन डिटेल। वी विल बी हैव अ डिटेल स्टडी ऑफ द मेरिस्टमेटिक टिश्यू। सो दिस वॉज ओनली इंट्रोडक्शन। ओके स्टूडेंट्स, दिस वॉज ओनली इंट्रोडक्शन एंड यू ऑल आई होप गॉट द पॉइंट। इफ समवन इज न्यू, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्लीज लाइक माई वीडियोज। ओके, एक्चुअली वेन यू लाइक देन इट गिव्स मी मोटिवेटेड, गिव मी मोटिवेशन। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर।